सामाजिक शैक्षणिक मनोरंजन समस्या तुमच्या बातमी आमची क्षितिज पर्व न्यूज सदैव आपल्या सोबत सबसे पहिले भारत देश मैं भारत देश के सभी देशवासियों को स्वतंत्र दिन की हार्दिक शुभकामना देता हूँ अपने देश के अठहत्तरवें स्वतंत्र दिन के अवसर पर रायगढ़ जिले में जिला में सबसे पहली बार खारगर को चुना गया है खारगर में एक भव्य तिरंगा पद यात्रा का नियोजन किया गया है भारत देश को आज़ाद करने के पीछे हमारे बहुत सारे क्रांति वीरों ने अपना बलिदान दिया है हमारे बहुत लोगों ने लड़त में भाग लेते हुए अपना बलिदान दिया हुआ है वो अपने आने वाली पीढ़ी को पता चले और देश के प्रति हमें स्वाभिमान बढ़े भारत देश मेरा देश है मैं भारत देश का नागरिक हूँ वो तो स्वाभिमान जगाने के लिए खार में सबसे पहली बार एक फुट का एक लंबा तिरंगा झंडा जो हमारे माथे पे लेके गर्व महसूस करने के लिए खार घर में आयोजन किया गया है ये नियोजन की विशेषता ये है कि रामसेठ ठाकुर स्कूल सुबह दस बजे एकत्रित होना है वहाँ से हम डेली बाजार डेली बाजार से लेकर हम लोग चौक सिल चौक से सेक्टर बारह खानगर के राजा नवरंग चौक ऐसा करके हमें चौक तक पूर्णाहूति करनी है भारत देश एक अखंडित देश है आने वाले दिनों में हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत देश एक महागुरु बनने जा रहा है तो हमारा देश के प्रति हमें स्वाभिमान बढ़े इसलिए ये यात्रा में मेरे परिवेल विधानसभा के सभी नागरिकों को जुड़ के ये यात्रा को सफल बनाने के लिए हम लोग आपको अपील कर रहे हैं यात्रा में आप अपने बच्चे को लेकर अपने परिवार लेके आप जुड़िए और ये यात्रा को आप सफल बनाएं भारत देश मेरा देश है ये देश को आगे बढ़ाने के लिए हमें हमारे प्रधानमंत्री जी को भी अपना सपोर्ट होना चाहिए उस एक मैसेज देने के लिए हमको ये यात्रा में शामिल होना है इसके लिए हमारे सभी लोग टीम पुरी मेहनत और ये यात्रा को सफल करण्यासाठी जरूरी आहे रायगड जिल्ह्यात प्रथमच खारघरमध्ये भव्य दिव्य एक हजार एकशे अकरा फूट तिरंगा पदयात्रेचे आयोजन सन्मानिय आमदार प्रशांतता ठाकूर साहेब यांच्या मार्गदर्शनाने होत आहे या तिरंगाच्या उत्सवा, उत्सवात उत्सवात आपण सर्वजण सहभागी व्हा असं आव्हान सन्मान्य आमदार प्रशांतदा ठाकूर साहेबांनी केलेला आहे आपला तिरंग्याचं महत्व आपल्या युवा पिढीला कळ कळण्यासाठी किंवा समजण्यासाठी आपण सर्वजण या पदयात्रेमध्ये सहभागी वा आणि सर्वांना सहभागी करा त्याचं ठिकाण असेल रामशेठ ठाकूर स्कूल सेक्टर एकोणीस ते उत्सव चौक इथे राहिल्याची सांगता होणार आहे आणि तिरंगाच्या ह्या उत्साहामध्ये आपण ज्यावेळी आपल्या डोक्यावर तिरंगा ध्वज आपण सर्वजण घेऊन निघणार आहोत त्यावेळी आपला आनंद द्विगुणित होणार आहे आणि खऱ्या अर्थाने स्वातंत्र्य सैनिकांना याही श्रद्धां श्रद्धांजली असेल